हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है काजल और आप देख रहे हैं एमके इलेक्ट्रॉनिक्स। तो आप देख सकते हो मेरे पास एक 120 वाट का जो आउजा मॉडल आया है। लेकिन ये आउजा ओरिजिनल नहीं है, ये कॉपी आउजा है। ये कंपनी का नाम तो आउजा लिखा हुआ है, लेकिन ये आउजा कंपनी का नहीं है। आपको देख के ही पता चल रहा है। और देख सकते हो यहाँ पे चूहा ने काट दिया, और एक वॉल्यूम भी नहीं है, खुला हुआ था ये। और सामने का पैनल भी खुला हुआ है। और यहाँ से वॉल्यूम खोल के दूसरे मशीन में लगा लिया है। वो जो एम्पलीफायर का मालिक है, उसने इसमें से खोल के चीज़ लगा लिया, क्योंकि इसमें चूहा काट दिया था, इसलिए ऐसा कर दिया। आप देख सकते हो यहाँ पे कितने सारे वायर को चूहा ने काट दिया है। तो अभी देखते हैं मशीन क्या कंडीशन में है, चालू होता है कि नहीं होता है। कनेक्शन को पहले कर लेते हैं, उसके बाद लाइन दे के चेक करते हैं ये मशीन ऑन होता है कि नहीं होता है। और दोस्तों, ये जो एम्पलीफायर है उसको अभी चाहिए, इसीलिए मेरे को चेक करने के लिए दिया। और उसने बोला जो भी ख़राब है उसको रिप्लेस करके रेडी कर दो। तो अभी देखते हैं। और ये एम्पलीफायर को खोल के ऐसे ही छोड़ दिया था, इसीलिए ये चूहा ने अंदर से घुस के इसको काट दिया वायर को। तो आप देख सकते हो। और एम्पलीफायर में पहले प्रॉब्लम था, इसीलिए खोल के जो वॉल्यूम था वो खोल के दूसरा एम्पलीफायर पे लगाया था, क्योंकि उसमें इमरजेंसी था, इसलिए ऐसा कर दिया। तो आप देख सकते हो ये वायर पूरा सारा काट दिया चूहा ने। तो इसको नया करके लगाएंगे, और उसके बाद लाइन दे के चेक करते हैं कंडीशन कैसा है। तो आप देख सकते हो जो वायर है मैं डायरेक्ट लगाऊंगा, अभी कोई जॉइन नहीं करूंगा, क्योंकि जॉइन करने से ख़राब दिखाई देगा इसमें, और बाद में जॉइन खुल भी सकता है। इसीलिए जो ये रजिस्टर का वायर है, चारों रजिस्टर होता है इसमें, 0.25 ओम्स का रजिस्टर होता है। इसको मैं खोल के नया लगा दूंगा एक वायर, एकदम सारे वायर। और ये चारों ट्रांजिस्टर में गया हुआ है ये वायर। इसमें 7 या 8 वायर ख़राब हो गया, इसमें चूहा ने काट दिया। एक 0 to 12 वोल्ट जो होता है मेन, ये जो रेड वाला वायर, ये कैपेसिटर के साथ जो आउटपुट ट्रांसफार्मर है उसका मिडिल पिन पे गया है। ये कैपेसिटर का जो रेड लाइन है, इसमें से जो मेन एसी इनपुट वायर ये है, एसी इनपुट सॉरी एसी जो से डीसी हो रहा है आउटपुट, उसमें से आके कैपेसिटर में डायरेक्ट लग रहा है, और जो डायरेक्ट होके कैपेसिटर का माइनस पे लग रहा है। तो वो वायर आउटपुट ट्रांसफार्मर में भी मिडिल में लग रहा है, मिडिल पिन पे। तो आप देख सकते हो ये वायर मिडिल पिन के कारण कनेक्ट है आउटपुट वायर, आउटपुट ट्रांसफार्मर से। तो ये वायर को काट के नया लगा दूंगा, क्योंकि ये भी काट दिया चूहे ने। और जो ट्रांजिस्टर है, 4 ट्रांजिस्टर है, उसका चारों वायर भी काट दिया है, उसको भी रिप्लेस करेंगे। और एक 8 ओम से फीडबैक ले लिया है, फीडबैक। और वो जो सामने जो लेवल एलईडी लाइट लगा हुआ है उसमें भी गया है यही वायर 8 ओम से। स्पीकर जो आउटपुट ट्रांसफार्मर से जो आता है उसको भी रिप्लेस करेंगे। और जो ड्राइवर ट्रांसफार्मर है उससे ट्रांजिस्टर का बेस में जो वायर गया था वो भी काट दिया था, उसको भी रिप्लेस करेंगे। तो आप देख सकते हो मैं नया वायर ले लिया, ये कॉपर का वायर ले लिया। 0.75 जो वायर आता है वो मैंने ले लिया। तो ये है वो रेड वाला वायर, जो कि प्लस डीसी 16 या 18 वोल्ट आता है, किसी किसी में 17 18 20 वोल्ट भी आता है। तो अभी इसको लगा के चेक करेंगे कितना वोल्ट आता है इसमें।
ये ज्वाइन करके इसको जो मिडिल आउटपुट ट्रांसफार्मर का जो मिडिल इनपुट है उसमें ज्वाइन कर देंगे। दोस्तों अभी तक मेरा वीडियो देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक शेयर कमेंट कर देना, क्योंकि मैं इसी तरह आप लोगों के लिए नया नया वीडियो लाता हूँ। तो आप देख सकते हो मैं यहाँ पे मिडिल पिन पे सोल्डरिंग कर रहा हूँ जो आउटपुट ट्रांसफार्मर है उसका। जो आउटपुट ट्रांसफार्मर होता है उसमें एक साइड में 3 पिन होता है और एक साइड में जो 8 ओम्स जो कॉमन 4 ओम्स 8 ओम्स 16 ओम्स होता है और 100 और 70 होता है, 70 वोल्ट, 100 वोल्ट 70 वोल्ट होता है। उस साइड तो आउटपुट है और जो इनपुट साइड है वो 3 वायर होता है। उसमें से 2 वायर ट्रांजिस्टर, 2 साइड का ट्रांजिस्टर में जाता है और वो एक वायर जो +16 है या तो फिर 18 20 वोल्ट भी आता है किसी किसी में, उसमें लगता है। उसमें से लगा के कैपेसिटर में लगा दिया मैंने। रेड वायर का काम तो हो गया। अभी ये जो 2 वायर लगा रहा हूँ मैं, आप देख सकते हो ये एक साइड का 2 ट्रांजिस्टर के लिए और ये रेजिस्टर होके ग्राउंड होता है इसमें, ये वायर। आपको वायर ठीक से लगाना होगा, अगर वायर उल्टा लगा दोगी तो वो काम नहीं होगा। और दोस्तों कोई चीज़ आप ना जानो मेरे को पूछ सकते हो कमेंट में, अगर मेरे को आता है मैं बता दूंगा। तो आप देख सकते हो 4 वायर सोल्डरिंग हो गया है इसमें। ये पावर सप्लाई का है, बोर्ड है, कैपेसिटर, और ये इसमें से बायस वोल्टेज भी सेट किया हुआ था। तो मैं इसको पहले बायस वोल्टेज को चेंज किया था। बायस वोल्टेज को मैं एल ए 8805 जो होता है उसी से ये बायस वोल्टेज बनाया था मैंने। आपको दिखाने का कोशिश करता हूँ, आपको बाद में चेक करा के भी दिखाऊंगा। ये बायस वोल्टेज पहले से सेट हुआ है। तो अभी पहले पावर सप्लाई बोर्ड को सेट करते हैं। तो छोटा वायर इस साइड का और जो लंबी 2 वायर है उस साइड का है। आप दोनों वायर कहाँ से भी कोई सी भी ट्रांजिस्टर में लगा सकते हो, कोई बात नहीं, लेकिन लंबा कर लिया है इसके लिए उस साइड में लगा लेंगे ये दोनों को। आप देख सकते हो मैं दो वायर को लगा लिया। अभी इस साइड का 2 वायर को लगा लेते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ से यहाँ पे भी मैं लगा रहा हूँ। ये 4 ट्रांजिस्टर का एम्पलीफायर होता है इसमें, 120 वाट। तो चारों को मैं लगा लिया।
और जो फीडबैक का वोल्टेज फीडबैक का जो लाइन होता है 8 ओम से, उस वायर को मैं टेप मार के छोड़ दूंगा ऐसे, क्योंकि वो उतना लोड नहीं आता है उसमें, उस वायर में, तो इसीलिए मैं उसको ज्वाइन कर दूंगा। यह बेस का वायर है, आप देख सकते हो। इस साइड का दो जो ट्रांजिस्टर है उसका बेस वायर ये ड्राइवर ट्रांसफार्मर में लगेगा अभी। ओके, इस साइड में ड्राइवर जो ट्रांसफार्मर होता है इसमें लग जाएगा। और इस साइड का जो बेस वायर होता है इस साइड में लगेगा अभी। और दोस्तों एक बात, अगर बेस जो ड्राइवर ट्रांसफार्मर होता है उसका अगर बेस वायर को आप उल्टा लगा दोगी, इस साइड का बेस वायर को उस साइड में, उस साइड का बेस वायर को इस साइड में लगा दोगी, तो एम्पलीफायर ठीक से काम नहीं करेगा। इस पे एक चूं चूं आवाज़ आएगा। जो इसी तरह का एम्पलीफायर होता है उसमें ऐसा होता है, अगर आप बेस वायर को उल्टा लगा दोगी, उस चैनल का बेस वायर को इस साइड में, इस चैनल का बेस वायर को उस साइड में लगा दोगी, तो ऐसा प्रॉब्लम होता है। तो आपको देख के लगाना चाहिए। अगर ऐसा चू चू आवाज़ आता है लाइन देने से, वॉल्यूम अगर कम हो फिर भी ऐसा आवाज़ आता है, तो आप बेस वायर को उल्टा करके देख सकते हो, बायस वोल्टेज का जो वायर होता है उसको। और आप देख सकते हैं ये है वो जो फीडबैक का वायर होता है 8 ओम्स के साथ जो कनेक्टेड होता है। उस वायर को मैं ज्वाइन करके उसको टेप मार के छोड़ दूंगा ऐसे ही। तो आप देख सकते हो मैं टेप मार के छोड़ दिया, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं वोल्टेज चेक कर रहा हूँ, अभी 17 वोल्ट आ गया है इसमें। आप देख सकते हो 17.09। और जो ड्राइव वोल्टेज होता है ये 0.62, जो कि सही है। यह जो वोल्टेज आ रहा है ड्राइव वोल्टेज, अगर ये वोल्टेज थोड़ा घट जाएगा, अगर बैटरी से चलाएगा तो इसको, क्योंकि बैटरी में 12 वोल्ट आता है, इसीलिए ऐसा थोड़ा घट जाएगा वोल्टेज, 0.5 आएगा। तो आप देख सकते हो ये वॉल्यूम भी नहीं है इसमें, वॉल्यूम को भी नया लगाएंगे। और लाइन तो मिल गया है अभी, अभी वॉल्यूम लगा के भी चेक करेंगे साउंड को आता है कि नहीं। तो आप देख सकते हो वॉल्यूम को मैं शोल्डरिंग कर रहा हूँ। वो जो ग्राउंड का जो काला वायर है वो ग्राउंड का उस साइड में, मिडिल जो है ये ऑडियो है, इसको मिडिल पे रखेंगे रेड वायर को। और जो येलो वायर है इसको उस साइड ग्राउंड के अपोजिट साइड में रखेंगे, ताकि वॉल्यूम कम ज़्यादा हो। अगर वॉल्यूम ऐसे भी उल्टा हो रहा है तो आप ग्राउंड वायर को जिस साइड में है अभी उसको उल्टा करके, और ये वाला वायर को ग्राउंड के वायर के जगह में, और ग्राउंड वायर येलो जो वायर होता है उसकी जगह पे लगाना होगा, तो वॉल्यूम ठीक काम करेगा। तो आप देख सकते हो मैं लगा लिया है, अभी तो पूरा रेडी है। और इसमें जो नाट होता है, नाट भी लगा नहीं हुआ है, इसको नाट को लगा देंगे तो बाद में। अभी ओके है। और दोस्तों बेसिकली ये जो एम्पलीफायर होता है ये बैटरी से चलाने के लिए ही होता है, क्योंकि इसमें जो कैनवेसर होता है, मतलब जो आप कोई भी एडवर्टाइजमेंट होता है जो
टोटो रिक्शा होता है, उसमें ये एडवर्टाइजमेंट करने के लिए ये एम्पलीफायर ज़्यादातर यूज़ में लेते हैं, जो एम्पलीफायर का मालिक होता है। तो इसीलिए मेरे को बताया ये बैटरी से अच्छा चले ऐसे बना देना। तो मैं इसीलिए इसको बैटरी के हिसाब से बना रहा हूँ। तो आप देख सकते हो मैं आउटपुट का वायर को लगा दिया जो 8 ohms। अभी मेरे पास 8 ohms का स्पीकर है, इसलिए मैं 8 ohms पे लगा दिया। और 100 लाइन का होगा तो आप 100 लाइन का यूनिट लगा सकते हो। तो अभी चेक करते हैं साउंड देके। और मेमोरी जो होता है पेन ड्राइव यूएसबी का, उसको भी रिपेयर करने के लिए बोला था, क्योंकि वो जो एडवर्टाइजमेंट होता है इसमें वो मेमोरी पे रिकॉर्डिंग होके आता है। तो यूएसबी ज़रूरी है, इसीलिए मेरे को बनाने के लिए बोला। और इसमें 2.2 ohms का 2 रजिस्टर लगा हुआ था, इसलिए साउंड फट रहा था, और मैं एक लगा दिया, अभी ओके है। और जो ये फिर आप देख सकते हो जो ड्राइव वोल्टेज मैंने बनाया, ये ये 7805 जो होता है उसी से बनाया है। 2 रजिस्टर लगा के 0.62 वोल्टेज मैंने सेट कर दिया अभी। और ये वोल्टेज घटने से थोड़ा कम हो जाता है, 0.50 वोल्ट हो जाता है। तो आप देख सकते हो अभी रेडी है, साउंड तो आ रहा है ओके। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है, ये जो माउथ पीस का जो माइक का जो वॉल्यूम होता है वो काम नहीं कर रहा है इसमें। सिर्फ मेमोरी काम कर रहा है और कुछ भी नहीं। आप देख सकते हो कोई भी आवाज साउंड भी नहीं है, कोई भी वॉल्यूम नहीं है। अभी 1 2 3 कोई भी काम नहीं कर रहा है। तो ये क्यों काम नहीं कर रहा है आपको दिखाऊंगा मैं, और इस प्रॉब्लम को ढूंढेंगे पहले, उसके बाद देखते हैं। इस बोर्ड में प्रॉब्लम हो सकता है, तो बोर्ड को खोल के चेक करते हैं, वोल्टेज को चेक करते हैं। और इसमें कोई ऑडियो नहीं आ रहा है। जो ट्रांजिस्टर होता है इसमें छोटा छोटा जो BC547 जो होता है ट्रांजिस्टर, उसमें वोल्टेज आ रहा है कि नहीं पहले चेक करते हैं। तो आप देख सकते हो कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, इसमें ऑडियो ही नहीं है। और जो आर्क्स के लिए जो ऑडियो होता है उसमें से ऑडियो है, लेकिन इसमें जो माइक का ऑडियो होता है उसमें ऑडियो नहीं आ रहा है बोर्ड में। तो अभी चेक करते हैं किस में क्या फॉल्ट है, इसमें वोल्टेज है कि नहीं, वो जो ट्रांजिस्टर होता है BC547 में। और ये माइक बोर्ड में वोल्टेज आ रहा है कि नहीं चेक करते हैं। तो आप देख सकते हो 0.8 वोल्ट, 3 वोल्ट और 1.4 वोल्ट, मतलब ये ओके है। ट्रांजिस्टर में तो वोल्टेज आ रहा है, ये पे ओके है। लेकिन इसमें जो ऑडियो है उसका ही कोई फॉल्ट है। अभी चेक करते हैं इसमें वोल्टेज कितना आ रहा है। माइक बोर्ड में 12 वोल्ट आ रहा है, आप देख सकते हो, तो ओके है। तो अभी प्रॉब्लम को देखते हैं कहाँ पे है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे को प्रॉब्लम मिल गया है। यहाँ पे जो रेड वायर है, जो ऑक्स का वायर है, ये किसी ने मिडिल पिन पे लगा दिया है, जो कि ठीक नहीं है। इसमें कनेक्शन किसी ने, वो जो वॉल्यूम रिप्लेस किया उसी टाइम इसको प्रॉब्लम कर दिया, क्योंकि ये वॉल्यूम रिप्लेस हुआ है। इसमें आप देख सकते हो ये जो मिडिल वायर है, आप देख सकते हो ये रेड वायर, जो रेड वायर है उसके साथ कनेक्ट होगा ये वायर। तो अभी इसको खोल के यहाँ पे लगाते हैं ये रेड वायर को, और बीच में ईयोलो वायर है, ईयोलो वायर के साथ रेड वायर को कनेक्ट कर दिया।
इसीलिए सिर्फ आक्स हो रहा है, लेकिन जब मैं माइक को वॉल्यूम दे रहा हूँ तो कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो अभी देख सकते हो ये इस वायर को खोल के इसमें लगा रहा हूँ, और मिडिल पिन पे जो ये वायर है वो आक्स इन वायर है। तो जब यहाँ पे स्विच है, सिलेक्टेड स्विच है, और स्विच को जब उस साइड कर दोगी तो माइक पे आएगा, और जब इस साइड कर दोगी तो यूएसबी में आएगा। तो आप चेक करते हैं, आप देख सकते हो साउंड आ गया, ओके एकदम अभी ओके है। आपको रेडी करके साउंड सुनाऊंगा। तो अभी ओके है। अभी यूएसबी में आप देख सकते हो सिलेक्टेड स्विच से लाइट ऑन होगा, यूएसबी ऑन होकर साउंड भी आ रहा है इसमें से भी। अभी सब ओके है। ये जो एम्पलीफायर था, ये जो एम्पलीफायर का मालिक है ये भी किसी के पास से खरीद लिया, उसके बाद से यह ऐसा प्रॉब्लम था। और उसने भी खोल के, जो एम्पलीफायर का मालिक है बाद में जो खरीद लिया, उसको खोल के इधर उधर कर दिया, वायर को भी इधर उधर कर दिया, फिर भी ठीक नहीं हुआ। उसके बाद मेरे पास लेके आया, तो मैं पूरा एकदम रेडी करके अब उसको दे रहा हूँ। तो आपको अभी जो सामने का पैनल बोर्ड है, ये जो लेवल एलईडी है, इसको अभी देखते हैं। ये नॉर्मल कंडीशन में ऐसा लगाता हुआ है, क्योंकि ये जो लेवल एलईडी है लेवल का काम नहीं करता, ये ऐसे ही इंडिकेटर की तरह काम करता है। जो आप साउंड होगी, जो 8 ओम्स का फीडबैक आता है, उसमें से ये कनेक्ट हो रहा है। एक साइड का आप देख सकते हो ग्राउंड के साथ कनेक्ट हुआ, और दूसरा साइड का जो जो सेरा जो रेड प्लस होता है उसका वो जो ग्रीन वायर गया है 8 ओम्स फीडबैक, उसके साथ कनेक्ट है। तो आप देख सकते हो साउंड आ रहा है और एलईडी भी ग्लो हो रहा है, सब पूरा अभी ओके है। और दोस्तों आपको माइक का साउंड भी सुनाऊंगा मैं। तो आप देख सकते हो या माइक की आवाज़ साउंड भी आ रहा है, आप सुन सकते हो। माइक का साउंड भी ओके है। तो थैंक यू दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए। इसी तरह मेरे साथ रहिए और सीखते रहिए। थैंक यू।